तो आज माड़ी आसूची लघुचाप एवं 10टी जिले में जहाँकि अधिक वर्षा को लेकिन पाणीपाग देला सूचना। तो यही प्रभाव में कौन जहाँकि पाणीपाग को सूचना देती आम जाणी रखा तापर मुझे कहवाक चाहूँगी 10टी जिला को सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। तो सही जिला गुड़िक कौन आपन कहवाक चाहूँगी कलाहांडी, बलांगीर, बरगड़, बौद्ध, कंधमाल, कोरापुट, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, पुरी और मयूरभंज जिले में अधिकरू अधिक वर्षा हवा सहित पवन और घड़घड़ी संभावना अच्छी। सेपरी अन्य किसी जिला जपरी रोचे बौद्ध, रोचे गंजाम, रोचे कंधमाल, कटक, कलाहांडी, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, खोर्धा यही जिला मध्य भी किछिटा वर्षा सहित घड़घड़ी हबार संभावना रही। तो आपण को कहना चाहूँगी जिला मानक सतर्क कर दि जाइए कि एपरी एक वर्षा हबार संभावना। उत्तर एवं पश्चिम बंगोपसागर एक संलग्न अंचल घूर्णिबल सृष्टि होइछि। यह प्रभाव में जहाँकि बंगोपर आज लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। एठा प्रभाव में जहाँकि आज 3 दिन धरी राज्य में प्रबल वर्षा होबार लगी आशंका एवं केतेक स्थान में वर्षा होगा आरंभ हो सारी। तेबे दक्षिण ओडिशा रे अधिकांश स्थान में वर्षा होबे बोली कहुई। लघुचाप जोगु तो समस्त जिले में वर्षा होबार संभावना रही। गोटे 2टी स्थान में जहाँकि प्रबल वर्षा होबे बोली संभावना कर। तो विशेषकर जो जिला गुड़िक संभावना कर से जिला गुड़िक मुझे कहली तो आपन सतर्क रहिबाकू पड़िबो। तो जिलापाल मानकू मते सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। और उत्तर ओडिशा रे किछि जिला रे जाकि हल्का वर्षा होई पारे। अन्यपटे भुवनेश्वर, कटक सहर 2 दिन मेघुआ पाग रही बोली कह जाइछि। तो आपण को मुझे जनइबार थिला कि आपण समस्ते जानिछंती 10टी जिला को सतर्क सूचना करिछि पाणीपाग विभाग। तो सही 10टी जिला को मु आपण को कहले पुणी थर कही रखुछि कलाहांडी, बलांगीर, बरगड़, बौद्ध, कंधमाल, कोरापुट, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, पुरी और मयूरभंज यही 10टी जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हवा सहित सहित घड़घड़ी एवं पवन होबार आशंका रहुछि। अन्य किछि जिला जेपरि रहुछि बौद्ध, गंजाम, कंधमाल, कटक, कलाहांडी, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, खोर्धा यही जिले में किछि स्वल्प वर्षा हम बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तो आशा करुँची वीडियो जब पसंद आए तो निहाती लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन को निहाती दबाई ही जातु कहीं यही वर्षा को लेकिन समस्ते न्यूज चाहूँगी। तो निहाती वीडियो को समस्त पाखक व्हाट्सएप शेयर कर दिंतु। तो जातु फटाफट शेयर बटन क्लिक करके शेयर करूँ।